किसान समुंदर में तैर रहा होता है, तभी उसे एक छोटा शार्क दिखाई देता है। वो जल्दी से उसे पकड़ लेता है और अपने घर ले आता है। फिर किसान छोटे शार्क को अपने घर के स्विमिंग पूल में छोड़ देता है और उसका ख्याल रखता है। वो उसे बहुत सारा खाना देता है और धीरे धीरे शार्क बहुत बड़ी हो जाती है। गांव के सारे लोग इकट्ठा होकर शार्क को देखने लगते हैं। फिर कुछ लोग शार्क को पकड़कर मांस की फैक्ट्री की तरफ ले जाने लगते हैं। लेकिन तभी उसी गांव में अचानक बाढ़ आ जाती है और लोग डूबने लगते हैं। ये देखकर शार्क ट्रक से छलांग लगाती है और सबको अपनी पीठ पर बैठाकर सुरक्षित जगह तक पहुंचा देती है। लेकिन किसान का क्या हुआ, इसके लिए लाइक और सब्सक्राइब करो।